आज जान लेते हैं कि आप शहद से किन किन चीज़ों का घर पर ही इलाज कर सकते हैं। अगर आपको कोल्ड एंड कफ काफ़ी ज़्यादा रहता है तो आप हनी एंड लेमन को मिलाकर पी सकते हैं। इससे आपको कफ एंड कोल्ड में दोनों में ही काफ़ी रिलीफ मिलेगा। अगर आपको दांतों में दर्द है या आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो आप हनी के साथ सिनेमन यानी कि दालचीनी को मिलाकर खा सकते हैं। इससे आपको दोनों ही चीज़ों में काफ़ी फायदा मिलेगा। अब बात करते हैं, अगर आपको साइनस है तो आप हनी के साथ एप्पल साइडर विनेगर मिलाकर भी पी सकते हैं। इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। और अगर आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना चाहते हैं तो आप किसी भी हर्बल टी के अंदर कुछ बूंद शहद मिलाकर पी सकते हैं। इससे आपकी बॉडी अच्छे से डिटॉक्स होगी और सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाएंगे।